हेलो फ्रेंड्स, मैं जाट डेयरी फार्म से संजय जाट। सभी को नमस्कार मेरी तरफ से। ये हमारी अभी कटड़ी है, 11 महीने के करीब हुई है। 2-3 गट्ठे बाकी है अभी। प्योर मुर्रा नस्ल की। कैसी लगी हमारी कटड़ी, कमेंट में ज़रूर बताना। और ये कुछ मुर्रा नस्ल की भैंसें हैं, 7-8। ये एक और 2 दिन की ब्याई हुई कटड़ी।